ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وسلو علی باواز بلند پڑی صلات و سلام علیکہ یا حمد و صلات بعد انتہائی واجب الاحترام سامعین ذی احتشام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ 18 محرم الحرام 1442 ہجری جامع مسجد حاضر نے اندر میں اور تسی خالصتاً اللہ نے عبادت واسطے حاضر خدمتاں دعا فرماؤ کہ پروردگار عالم میری تھوڑی حاضری اپنی پاک بارگاہ وچ قبول اور منظور فرمائے اور کل محشر دے میدان اللہ رب العزت اساں ساریاں دی بخشش دا سماں بنائے گزشتہ 2-3 جمعیاں توں کملی والے دے موڑیاں دے سوار جگر گوشہ زہرہ بطول نور نظر حیدر قرار امام علی مقام امام حسین علیہ السلام نے بارگاہ وچ عقیدت نے گجرے تے سلامہ دے ہار پیش کر رہے ہیں اور وعدہ کیتا سی کہ انشاءاللہ تعالی آن والے جمعے تھے اسے مضمون ہو کے چلاواں گا اپنے وعدے دے مطابق حاضر خدمتاں اللہ رب العزت حق سچ بیان کرنے دی توفیق عطا فرمائے واقعہ کربلا جس طرح مورخ نے تاریخ دے اندر لکھیا یا تاریخ طبری نے اندر موجود ہے یا تساں علماء کو جس طرح سنیا بیان ہی اسی طرح اہل سنت و جماعت نے علماء اساں بیان کرنے پھر بھی انسان ہونے دے ناطے اگر اس نے اندر کوئی کمی پیشی ہو جاوے یا رہ جاوے اللہ کریم سانو معاف فرمائے مقصد و مدعا کہ انہاں دا ذکر کر کے لوگاں دسیا جانا کہ ایو گرانہ وے جس گرانے دی وجہ تو دین اسلام بچیا نہیں اگر اج مسجداں وچ اذانہ دتیاں جا رہی ہیں تے شہزادہ علی اکبر دیاں اذانہ دا صدقہ اگر مساجد دے اندر نمازاں پڑھیاں جا رہی ہیں تے امام علی مقام امام حسین نے سجدے نہ او صدقہ قرآن مجید فرقان حمید دی جڑی آیا مبارکہ میں تلاوت کی تھی اللہ رب العزت نے اس آیا مبارکہ وچ ارشاد فرمایا کہ جڑے بندے میرے رستے وچ مارے جان قتل کیتے جان شہید کیتے جان انہاں مردہ نہ آکھو زندہ نے بل احیام ولا کلا تشعرون اللہ فرمانا تساں شعور نہیں کہ تسی انہاں دی زندگی یا سمجھ سکو قرآن دی اس آیا مبارکہ تو پتہ لگا کہ شہید زندہ نے شہید کی نے شہید زندہ نے امام علی مقام امام حسین سید و شہداء نے شہیدہ نے سردار نے قرآن دی نس قطعی تو یہ بات ثابت ہے اگر عام شہید زندہ ہے تیلا شہیدہ نہ سردار ہی ہو کتنا کوئی زندہ ہوئے گا اللہ رب العزت نے ذرا جی سے چیخ بند دوسرے مقام تے ارشاد فرمایا وَلَا تَقْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ اللہ رب العزت نے دوسرے مقام تے ارشاد فرمایا کہ شہید جڑے زندہ نے جڑے رب کول نے اور رزق بھی کھاندے نے ایک قرآن نا فیصلہ ہے رزق بھی کھانے نے تو میں جس شہید نا ذکر کرنے لگا ہوں او شہیدہ نہ سردار ہے اگر شہید زندہ نے شہید زندہ نے پتہ لگ گیا بندہ کلمہ پڑھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ
कलमा पढ़ के कलमे वाले तू अपनी जान कुर्बान करावे ते अल्लाह बंदे या मरण नहीं देना। ऐसा गल समझो कि अल्लाह बंदे या मरण नहीं देना, कलमे वाले रसूल तू बंदा जान कुर्बान करे अल्लाह मरण नहीं देना, तो फिर थोड़ा उस रसूल ने बारे की अकीदा है। अगर बंदा जान कुर्बान करे अल्लाह उसका मरण नहीं देना कि तू जहाद में हिस्सा ले है, मेरे महबूब ना कलमा पढ़ने वाले ईमानदार हैं, ईमानदार हो के तू जान दिखी है। अल्लाह फरमाना के तू मर के भी जिंदा है, तू शहीद है। तो जिस बंदे अल्लाह रब्बुल इज्जत ये मकाम अता फरमा देवे के कलमा पढ़ के गुलामी रसूल ना गला पटच पावे ते अपने आप नू जान अल्लाह ने हवाले करे, अल्लाह मरण नहीं देना, ते जिस रसूल ना असी कलमा पढ़नी हो कितना कोई जिंदा है। अरे तफसीर है कुरान के एक लफ्ज़े जली की, शादो सुनने में मूड है सारे ना ए वे मोहब्बत अल्लाह को सुभान अल्लाह। शहादत में उठे सुनाना जिथे सुनने वाले बंदे होंगे, शहादत अगर तुम सुननी तो फिर तुम जोक ताजा कर सो, तो फिर इंशाल्लाह मैं शहादत सुना सा। मोहब्बत अल्लाह को सुभान अल्लाह। अरे तफसीर है कुरान करमाती वली की, जब जिंदगी साबित है हुसैन इब्ने अली की, तो मैं मौत न मानूंगा मदीने के नबी की, तो मैं मौत न मानूंगा मदीने के नबी की। नौ मुहर्रम नी रात करबला ना मैदान, इमाम आली मकाम इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अनहो एक एक खैमे विच गए, सारिया सबर नी तलकीना कीतिया। मैं जिथे बात इख्तिताम की सी कि इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अपनी भैन सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने खैमे में आए, इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने फरमाया सैयदा ज़ैनब तू नाने दा मदीना छोड़िया लेकिन वीर दा साथ नहीं छोड़िया, आई ए मेरी भैन सैयदा ज़ैनब मक्का छोड़ दिता भी पर अपने वीर दा साथ नहीं छोड़िया भी, ए सैयदा ज़ैनब कोई तो चार जरूरी गल्लां करना चाहना वा। सैयदा ज़ैनब ने अर्ज की मेरे अवीरा दस ना मैं पई सुननी आ। मेरे इमाम ने फरमाया सैयदा ज़ैनब एक रात की मोहलत यजीदियां कोलो मिली है, सुबह दा सुपे दा नमूदार होवेगा मैदान करबला गर्म हो जाएगा, ऐ ज़ैनब जान लिए ना मेरा अकबर शहीद हो जाएगा असगर शहीद हो जाएगा, तेरे ओन मुहम्मद कुर्बान हो जाएंगे, हसन दा यतीम कासम भी शहीद हो जाएगा, मेरा कासम मेरा अब्बास भी शहीद हो जाएगा, मेरा भाई अबू बकर भी शहीद हो जाएगा, उमर भी शहीद हो जाएगा, पर सैयदा ज़ैनब मैं वसीयत पिया करना वा वेला नहीं करना, मुंह ते तमाचे नहीं मारने वैन नहीं करने, सैयदा ज़ैनब विच सबर करना जि नाने दे विसाल ते साड़ी मां ज़हरा ने सबर वावेला नहीं करना, मुंह ते तमाचे नहीं मारने वैन नहीं करने, कोई यजीदी कुत्ता ए ना आखे अली दियां शेरा इम्तिहान ते दिता पर रो पिट के दिता है। सैयदा ज़ैनब ने आखिया मेरे अवीरा मैं वादा पई करनी आ जद तक तुसी मौजूद हो तुसी हुसैन हो, ऐ मेरे अवीरा तेरिया रगा विच भी अली ना खून पिया दौड़ना वे, मेरिया रगा विच भी अली ना खून पिया दौड़ना वे, तू भी उस मां दा दुध पीता वे जिस मां दा दुध मैं पीता वे, ऐ मेरे अवीरा जद तक तू मौजूद है तू हुसैन है, जदू तुसी शहीद हो जाओगे ज़ैनब ज़ैनब नहीं रवेगी बल्कि हुसैन बन जाएगी। आले बैते रसूल ने रात गुजारी, रात गुजरी कुरान की तिलावत कर दिया होया, मेरे इमाम सारी रात कुरान की तिलावत कर दे रहे ने, लो जनाब दसवीं मुहर्रम आ गई,
दसवीं मुहर्रम अजे फजर ना वेला मेरे इमाम ने अपने पुत्र अली अकबर बुलाया बुला के आखिया मेरे बेटा अली अकबर अज करबला दे टिब्बे ते अपनी जिंदगी दी आखरी अजान दे ए मेरे पुत्रा ऐसी अजान देवी कयामत तक तेरी अजान दे तस्करे भी आउणगे मैं ऐसी जमात करावांगा कयामत तक मेरी जमात ना तस्करा भी कीता जाएगा तेरी अजान ना तस्करा भी होवेगा मेरी जमात ना तस्करा भी होवेगा आले बेटा जिक्र सुनन वाले हो करबला दे टिब्बे ते इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ले जवान बेटे शबीए हम शक्ले पैगंबर खुदा शहजादा अली अकबर ने अजान दिती अंदर जनाब बीबियां बैठिया ने अली अकबर दियां फूफियां बैठिया ने अली अकबर दी भैन बैठी है सारियां दे हंजू निकल आए ने उन्हें आके अली अकबर अजान पिया दे लाए पता इंज पिया लगदा वे जी नहरां दा पानी भी रुक शहजादा अली अकबर ने अजान दी थी मेरे पीर हुसैन पादशाह ने जमात करवाई नमाज खत्म हुई मेरे इमाम ने अपने हाथों नु बुलंद कीता हाथों नु बुलंद करके मेरे इमाम ने दुआ की थी मौलाज परचियां दा दिन ने अज इम्तिहान ना दिन ने इलाही वो सब्र मुझे दे के किसी ने ना हो पाया ना ना भी कहें इसने मेरी उम्मत को बचाया वो सब्र अता कर तू हुसैन इब्ने अली को सब मुझको सताए ना सताऊं मैं किसी को इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने दुआ की थी दुआ करके मेरा इमाम हमिया बिच आ गया उधर जनाब भाई हजार दा लश्कर आवाजा पिया मार दे मेरे इमाम दा एक एक जानसार मैदान करबला जा रिया करबला दा पहला शहीद हबीब इब्ने मज़ाहिर मेरे इमाम दा बचपन दा साथी सी बचपन दा संगी हबीब इब्ने मज़ाहिर करबला दा पहला शहीद इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने हबीब इब्ने मज़ाहिर भेजिया एक एक साथी जा रिया वे वक्त नहीं है सारियां दी शहादत बयान कीती जावर लेकिन कमली बले दी आल औलाद ने मैदान करबला अंदर कुर्बानियां दित्तियां ने बोलो कोई दे नहीं दे सकना कुर्बानी ना मैं ना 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 कुर्बानी ना जिलाज ना लोग कुर्बानी देने ते हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम ने कुर्बानी याद कीता जाना के मनानी वादी विच अल्लाह दे खलील जनाब इब्राहिम ने अपने बेटे जनाब इस्माइल दी कुर्बानी दीती है पुत्र ज़िबा भी नहीं होया वे पुत्र ज़िबा नहीं होया अल्लाह दे खलील ने अपनी अखियां ते पट्टियां बंधियां ने किधरे ए ना होवे के पुत्र दी मुहब्बत छुरी ना चले इधर अल्लाह दे खलील जनाब इब्राहिम ने छुरी रखी है उधर करबला दे मैदान ले अंदर इमाम अली मकाम इमाम हुसैन दी रूह आई है इमाम अली मकाम इमाम हुसैन दी रूह ने आखिया ए मेरे जद इब्राहिम अपनियां पट्टियां खोल लियो कल पट्टियां खोली विखासा मैं हथां ते बाली कुआसा अज तुसी पट्टियां बन के पुत्र दी वापे करने हो कल के वक्त आएगा कुर्बानी दी इब्तदा तुसी पे करने हो इस कुर्बानी दी इंतहा मैं करबला दे टिब्बे ते करके लिखावांगा कल पट्टियां खोली विखासा मैं हथां ते पाली कुआसा मैं करी पल दिया टिबियां ते इस इश्क नु सब की सिखा सा मैं इमाम अली मकाम इमाम हुसैन एक एक साथी नु करबला रवाना पे कर देने जदो गुलाम मुके ना फिर कल वाले दी वारी आ गई इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला ने
वेखिया इमाम दा वीर गाली अब्बास अलंबरदार आखो सुभान अल्लाह। यकीन करो इस कायनात पांच जोड़ियां ऐसी हैं, पांच जोड़ियां जिन्हां ने बड़ा तस्करा केड़ी केड़ी जोड़ी, इस्माइल ते इसहाक नहीं जोड़ी, मूसा ते हारून नहीं जोड़ी, मौला अली ते कमली वाले नहीं जोड़ी, एक करबला ने टिब्बे ते गाजी अब्बास ते इमाम हुसैन नहीं जोड़ी। इस जोड़ी ना बड़ा तस्करा कीता गया वे बड़ी सोनी जोड़ी है, अगर वक्त हो गया मैं थोनू दसा गाजी अब्बास कौने पर सिर्फ मैं अज चाह तो ही बयान करनी है, तवज्जो नाल सुनियो। इमामी अली मकाम इमाम हुसैन ने वेखिया गाजी अब्बास अलंबरदार मस्कीजा चुकिया होया वे तलवार पकड़ी हुई है, मेरे इमाम ने फरमाया गाजी खैर है, गाजी अब्बास ने आखिया मैं बाहर खलोता होया सा अंदरू सैयदा ज़ैनब की आवाज आई है, सानिए ज़ारा की आवाज आई है, उन्हें आखिया कि ओ मेरे गाजी भैया दरिया पे तोड़ जाना मशकीरा ये उठा कर पानी तो जल दिलाना, प्यासी मेरी सकीना दुनिया से जा रही है, गाजी किधर गए हो ज़ैनब बुला रही है, प्यासों की खैमागा से आवाज ये आ रही है, गाजी किधर गए हो ज़ैनब बुला रही है। अल्लाह अकबर। मेरे इमाम ने अपने वीर गाजी अब्बास नु मैदान वाले पासे तोरिया। रवायात के अंदर आना कि गाजी अब्बास जिस वक्त पहुंचे ना नहरे फिरात अपने घोड़े नु अंदर वाड़िया पानी विच, नीचे उतरे मशक पानी नहीं भरी, गाजी अब्बास ने मशक अपने मोड़िया नाल लाई, चुल्लू पानी दा गाजी ने भरिया, ਉਹ ਵੀ ਤੇ ਤਿੰਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਦਰਿਆਏ ਸੱਲਾ ਪਾਣੀ ਦੇ ਕਰੀਬ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਨੇ, ਚੁੱਲੂ ਪਾਣੀ ਦਾ ਭਰਿਆ, ਗਾਜ਼ੀ ਅਬਾਸ ਪਾਣੀ ਪੀਣ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਗਾਜ਼ੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਖੈਮਿਆਂ ਤੱਕ ਅਪਣਨਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਅਪਣਨਾ ਵੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਖੈਮਿਆਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੇਗਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚੇਗਾ, ਤੂੰ ਤੇ ਪਾਣੀ ਪੀ ਲਵੇਂਗਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਕੀਨਾ ਦੀ ਪਿਆਸ ਬੁਝੇਗੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਬੁਝੇਗੀ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦੀ ਪਿਆਸ ਬੁਝੇਗੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਬੁਝੇਗੀ। ਗਾਜ਼ੀ ਨੇ ਜਨਾਬ ਪਾਣੀ ਦਾ ਚੁੱਲੂ ਜ਼ਮੀਨ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਸੁੱਟਿਆ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕੀ ਨੇ, ਜੇਕਰ ਪਾਣੀ ਪੀਵਾਂ ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਕੌਣ ਗੁਲਾਮ ਸਦੇਸੀ ਨਾ ਫਰਮਾਨ, ਅਲੀ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰਾ ਲੋਕ ਅਖੇ ਸੀ। ਗਾਜ਼ੀ ਅਬਾਸ ਨੇ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੀਤਾ, ਮਸ਼ਕੀਜ਼ਾ ਲਟਕਾ ਕੇ ਘੋੜੇ ਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਰਵਾਇਤਾਂ ਮੌਜੂਦ ਹਨ, ਗਾਜ਼ੀ ਅਬਾਸ ਨੇ ਆਪਣੇ ਘੋੜੇ ਨੂੰ ਥਾਪੜਾ ਲਾਇਆ, ਉਹ ਤੂੰ ਵੀ ਤੇ ਤਿੰਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਦਰਿਆ ਐਵੇਂ ਤੂੰ ਪਾਣੀ ਪੀ ਲੈ, ਘੋੜੇ ਨੇ ਵੀ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੀਤਾ। ਗਾਜ਼ੀ ਜਨਾਬ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਨੇ, ਇਧਰ ਇਬਨੇ ਸਾਦ ਦਾ ਆਵਾਜ਼ਾ ਬੁਲੰਦ ਹੋਇਆ, ਇਬਨੇ ਸਾਦ ਨੇ ਆਖਿਆ ਖਬਰਦਾਰ ਖਬਰਦਾਰ, ਅਗਰ ਗਾਜ਼ੀ ਅਬਾਸ ਪਾਣੀ ਲੈ ਕੇ ਖੈਮਿਆਂ ਵਿੱਚ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਜੰਗ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮਿਟ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਬਾਅਦ ਹੋਵੇਗੀ, ਸਾਡੀ ਸ਼ਾਮ ਪਹਿਲੇ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਇਹ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤੇ ਰਸੂਲ ਇਹ ਅਲੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ, ਸ਼ੇਰੇ ਖੁਦਾ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਪੁੱਤਰ ਹੈ। ਫਿਰ ਦੋਸਤੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਾਂ, ਹਰ ਪਾਸੋਂ ਤੀਰਾਂ ਦੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਗਾਜ਼ੀ ਅਬਾਸ ਨੂੰ ਘੇਰੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਲਿਆ ਗਿਆ, ਸੱਜੇ ਬਾਜ਼ੂ ਸੀ ਮਸ਼ਕੀਜ਼ਾ, ਜਦ ਮੂਜ਼ੀ ਤੀਰ ਚਲਾਇਆ ਕੱਟਿਆ ਗਿਆ ਅਬਾਸ ਦਾ ਸੱਜਾ ਬਾਜ਼ੂ, ਗਾਜ਼ੀ ਮਸ਼ਕ ਖਬੇ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ, ਇਹ ਦੂਜੇ ਬਾਜ਼ੂ ਨੂੰ ਜਦ ਮੂਜ਼ੀ ਤੀਰ ਚਲਾਇਆ
कटिया गया पास दा दूजा बाजू गाजी मशक विच पा गाजी अब्बास ने मशकीदा थले नहीं डिगन दिता अपनी दलां विच मशकीदा पकड़ लिया फिर गाजी अब्बास दा केरा और तंग कर लिया गया दोवें बाजू कलम हो गए ने इमामी अली मकाम इमामी हुसैन दूरुए मंजर वेख रहे ने आखिर फिर गाजी अब्बास नु शहीद कीता गया वे गाजी अब्बास सवारी तू चकरा के जमीन ते गिरे ने मशकीजे नु इतने तीर लगे ने तीरा नाल छलनी हो गया अपना मुंह खैमिया वाले पासे करके कहंदे ए मेरी थी सकीना मेनू माफ कर दई अपने चाचियां माफ कर दई तेरा चाचा अपना कीता वादा पूरा नहीं कर सकिया मेनू माफ कर दे मैं वादा कीता सी ना मैं अपड़ नहीं सकिया मेरे इमाम दौड़ के करबला ने मैदान आए गाजी अब्बास अलमबरदार दी लाश नु हथ पाया मैं चावां लाश चू आवाज आई मेरे वीरा मेरी लाश खैमे ना लैके जाएंगे तुसी मेरी लाश खैमे लैके जाओगे मेरे को सकीना ने पूछना है चाचा पानी किथे आ मैं की जवाब देवांगा मेरी लाश ना लैके जाएंगे मेरे इमाम वापस खैमिया वाले पासे आए ते गाजी अब्बास दी बच्ची उसका नाम भी सकीना सी इमाम दे खैमे विच आई मेरे इमाम ने गाजी दी बच्चियां वेखिया जब फला के मथे ते प्यार दिता ते गाजी अब्बास दी बच्ची ने कलावा छुड़ा के आखिया चाचा अज इंज प्यार पे देंदे हो जिवे मदीने दे यतीमां नूं देंदे हुंदे सो किधरे मैं यतीम ते नहीं हो गई मेरे इमाम ने फरमाया हाँ सकीना तू यतीम हो गई है तेरा बाबा चला गया है उन्हें आखिया मेरा बाबा शहीद होके कियो जिया पिया लगदा सी जरा मैनू उस विखाओ ते सही ना फरमाया तीए तेरे बाबे दी लाश नहीं लेके आई हाँ तेरे बाबे दे बालू कलम हो गए ने तिया वाले बैठी हुई हो गाजी अब्बास दी बच्ची ने मेरे पीर हुसैन नु जफा मा लिया जफा पा के आखिया ओ पीर हुसैन अगर मेरे बाबे दिया पावा पारिया ने ते मैं चुक लवा मैनू ना ले चलो ना पावा मैं चुक लवांगी मेरे इमाम ने फरमाया नहीं बेटी बात नहीं आ तेरे बाबे ने आप मना कीता मेरी लाश नहीं लेके जानी गाजी अब्बास दी बच्ची ने नाराजगी दा इजहार कीता ए बाबा मेरे थोड़े ते बड़े गिले ने ए पीर हुसैन मेरा बड़ा गिला है थोड़े ते मेरे इमाम ने फरमाया तीए की गिला करनी है करना चाहनी है मासूम सकीना ने आखिया ए पीर हुसैन मेरे वल वेखो ना मैं पई कहनिया सारिया दिया लाशा खैमे विच आईया ने मैंने प्यू मस्कीन तो अगी आईया ने पर वेखो ना जिस वेले मेरे बाबे दीवारी आई है तुसी लाश नहीं लेके आयो मेरे पीर हुसैन ने आखिया बेटी तू ठीक पई कहनी है पर तेरे बाबे ने मना कीता है मेरी लाश ना लेके जायो अगर मेरी लाश लेके गए बच्चियां ने मेरे को पूछना है पानी कित्थे आ ते मैं उन्होंने की जवाब शायर कहंदे के ती गाजी अब्बास दी यारो हाथ अगे शाते पते अदब दी जा किबला काबा पर मैंने गिले तुआडे ते वड़े बेटी की गिला करना चाहनी है ए सारिया लाशा खैमे आया मैंने प्यू मस्कीन तू अगे माश की समझ के छोड़ देते होने या लाश नु चाना सके हो मेरे इमाम ने फरमाया इस्ताइनु बिसबर व सलात खबरदार सबर दा दामन नहीं छोड़ना इमाम अली मकाम इमाम हुसैन दा फिर अपना बेटा अली असगर शहीद होया अली अकबर शहीद होया ओनो मुहम्मद शहीद होए फिर आले बैते रसूल दे ओ वक्त बड़ा पारी सी जिस वेले मेरे इमाम अपनी तैयारी शुरू की
यजीदी ललकार रहे। मेरे इमाम ने सैयदा जैनब आखिया, सैयदा जैनब मदीने तू लैके करबला तक जड़ा मेरा साथ दिते ही ना, मैं उस साथ नहीं तेरे को इजाजत चाहना हूं। मेरे इमाम ने फरमाया सैयदा जैनब करबला तक जड़ा मेरा साथ दिते ही मैं तेरे को साथ नहीं इजाजत चाहना वा। यजीदी ललकारे ने सैयदा जैनब ने आखिया मेरे अमीरा मैं रोकनी नहीं आ पर पैना ना दिल करना है जिस वेले पिरा दूला बन देने पैना ना दे सर ते कुल्ले सजानिया ने तू करबला दे मैदान जा रही है मुड़ के नहीं आउना वे ऐ मेरिया वीरा मेरा दिल करना है मैं तेरे सर ते सोनी जी दस्तार बनना पगड़ी बनना तेरे सर ते। मेरे इमाम ने फरमाया सैयदा जैनब अपना चा पूरा कर लेना। सैयदा जैनब ने खेमे दे कोने विच कछड़ी खोली पुरानी जी पगड़ी निकाली मेरे इमाम दे सर ते बनन लगियां ने। मेरे इमाम ने फरमाया सैयदा जैनब मेरे सर ते पहले भी पगड़ी बदी हुई है जेड़ी नवी भी है ते साफ भी है जेड़ी तू बनन लगी है पुरानी है ते मैली है। सैयदा जैनब ने आखिया मेरे अवीरा ए पुरानी ना वेख मैली ना वेख ए बड़िया शाना वाली पगड़ी आ ए ओ पगड़ी आ जेड़ी मेराज वाली राती नाना बन के खुदा खुल गया सी। अम्मा फातिमा ने मैनू दिती सी धीए संभाल के रख जदू वीर करबला जान लगे वीर दे सर ते बना देवी। मेरे इमाम ने फरमाया सैयदा जैनब जल्दी कर। सैयदा जैनब ने इमाम अली मकाम इमाम हुसैन दे सर ते दस्तार बली पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर अल रहमा वारस अलूमे मेहर अली पीर साहब ने कलम चाया की फरमाने ने के सर पे जैनब ने जो सर चूम के बांधी दस्तार। पीर साहब ने हद कह दी है के सर पे जैनब ने जो सर चूम के बांधी दस्तार सदके होने को मदीने से चली बात बहार ए बल सवर कर जो हुए दुल दुले हैदर पे सवार मुस्तफा ने ये अदा देख के चूमे रुखसार अरे शोर उठा के गुले बागे बतूलाता है मरहबा दीने शहादत का रसूल आता मरहबा दीने शहादत का रसूल आता है। अरे एक तो ये बात के इंसान था प्यासा था हुसैन अरे एक तो ये बात के इंसान था प्यासा था हुसैन अरे इंतहा ये के मुहम्मद का नवासा था हुसैन अरे इंतहा ये के मुहम्मद का नवासा था हुसैन अरे फिर तीन अय्याम के प्यासे ने बड़ा काम किया तीन अय्याम के प्यासे ने बड़ा काम किया अरे उस मोहम्मद के नवासे ने बड़ा काम किया अरे उस मोहम्मद के नवासे ने बड़ा काम किया। सैयदा जैनब ने सर ते पगड़ी बंधी मेरे इमाम ने फरमाया सैयदा जैनब अलविदा अलविदा मैं जाता हूँ मक्तल में तुम सब्र करना मैं आऊंगा कश्ती किनारे लगा के। सैयदा जैनब मेरा इमाम अलविदा पिया कर रहे मेरे इमाम ने फरमाया सैयदा जैनब इन सबर करियो जिमें नाने दे विसाल ते
साड़ी मां जहरा ने सबर कीता सी। सैयदा जैनब ने आखिया मेरे अमीरा मैं सबर दी इंतहा कर देवांगी। इमारे मेरे इमाम बाहर निकलन लगे वेखिया सैयदा जैनब दे हंजू पे निकले। मेरे इमाम ने फरमाया सैयदा जैनब मैं सबर दिया तलकीना पिया करना वा तू मेरे सामने पई रोनी है। सैयदा जैनब ने आखिया मेरे अवीरा मेरी मजबूरी बन गई आ। मेरे इमाम ने फरमाया सैयदा जैनब केड़ी मजबूरी आ। सैयदा जैनब ने आखिया ओ मेरे अवीरा सारे कुर्बान हो गए ने हुण इस बरात ना दूल्हा तू वे तू ही पिया जाना वे। मैनू एक गल पे याद आउंदी आ मेरे इमाम ने फरमाया सैयदा की याद पे आउण लए। सैयदा जैनब ने आखिया मेरे अमीरा ए लोकां दियां जद उजड़न दियां ए मेरे आ वीरा मैनू गल पे याद आउंदी है के लोकां दियां जद उजड़न दियां ते टुर जावन ओ पेके ए ती अली दी वीरा किथे जासी जिदे ना सोरे ना पे। ती अली दी वीरा किथे जासी जिदे ना सोरे ना पेके ए पैणा ताई वीरा मान लियादा ते होंदा नाली पिरावा ए जावी नहीं कलियां छड़ी के मैं सदके पई जावा। मेरे इमाम ने सबर नी तलकीन की थी फरमाया सैयदा जैनब अल्लाह वालों यही लिखिया सी मैं नाने दा दीन बचाण वास्ते जा रहा वा अलविदा। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन बाहर निकले मेरा इमाम कोड़े ते चलन लगा। सैयदा जैनब ने परदे नहीं ओट विचू वेखिया मैनू सबर दे वास करन वाला वीर चांदी वरी आप रो पिया वे। मेरे इमाम दे हंजू निकले ने ताड़ी विचू जमीन ते। सैयदा जैनब ने परदे नहीं ओट विचू आवाज मारी मैनू सबर दे वास करन वाले वीरा चांदी वरी आप रो पियो। मेरे इमाम ने फरमाया सैयदा जैनब मैं पाइया दियां लाशां उठाइया मैं नहीं रोया। मैं पुत्र अली अकबर उठाया मैं नहीं रोया। मैं अपना छे महीनिया दा पुत्र अपने हाथा ते रख के कुर्बान कराया मैं नहीं रोया। पर मैनू भी की गल पे याद आउंदी आ वीरा की याद आया भी। मेरे इमाम ने फरमाया मैनू कल पे याद आउंदी आ सारियां नू मैं सवार करवाया वे अज मेरी वारी आई आ कोई अपनी नहीं मैनू सवार कराण वाला कोई नहीं रिया भी। ऐ मेरी भैन मैनू कल पे याद आउंदी आ जदू हजूर मेराज नू चले ते जिबरील बुराक थमाया जदू अब्बा हैदर खैबर नू चले नबी पाक ने आप चढ़ाया। पर अज कोई नहीं रह गया वागा पकड़न जोगा जदू वार हुसैन द आया खैमे अंदर बीबी जैनब यारो बुरका मुँह ते पाया। ए बाहिर निकल के पकड़ रकाबो कहंदी ले चढ़ अमड़ी जाया सदक मजा उस भैण तू जिस वीर नू आप चढ़ाया। अल्लाह अकबर। मेरे इमाम घोड़े ते सवार होए फरमाया अहले बैते रसूल अलविदा
घोड़े दिया वागा खिंचिया घोड़ा नहीं टुरिया। मेरे इमाम ने अड्डी मारी घोड़ा नहीं टुरिया। फरमाया वफादार घोड़िया मैनू पता है तू तिना दिन का भुखा प्यासा है पर मेरा आखिरी परचा रह गया है। थोड़ी देर तू बाद तू आजाद हो जाएगा तेरे तू पार लथ जाएगा। वफादार घोड़े ने अपना मुंह उत्ते कीता मेरे इमाम ना पल्ला पकड़ के हेठा खिंचद जुबाने आल नाल कहंदे मेरे आ पीरा मेरी वफा ते शक ना कर जरा थले वेख। और रावलपिंडी वाली ओ मेरे इमाम ने थले वेखिया घोड़े दियां अगलियां लत्तां नूं सकीना च पा के खलोते बाबा मैं नहीं जान देना मैं नहीं जान देना जरा करबला दे मैदान गया मुड़के नहीं आया बाबा मैं नहीं जान देना। वाह मेरे पीर हुसैन तेरी अजमत तू सलाम एक तेई अपनी मदीने विच रोंदी छोड़ आया वे दूसरी खैमिया विच रोंदी छोड़ के जा रहा मैं। मेरे इमाम नीचे उतरे अपनी बेटियां उठाया मत्था चुम के सीने न लाया फरमाया बेटी मेरी मजबूरी है मैं नहीं रुक सकना बाबा मैं नहीं जान देना मैं नहीं जान देना। मेरे इमाम ने फरमाया बेटी मैं आखिया ना मैं नहीं रुक सकना तुसा ते कदे मेरी कोई गल नहीं मोड़ी बाबा मेरी गल ही नहीं पे मनदे हो। मेरे इमाम ने फरमाया सकीना सारियां गल्लां मनदा रहा वा पर करबला तू मैं नहीं रुक सकता। अच्छा बाबा नहीं रुक सकते हो ना फिर मेरे नाल वादा करो शामी वापस आ जाओगे। मेरे इमाम ने फरमाया मासूम सकीना जो वापसी दे वादे ना ले मैं मुड़ के नहीं आउणा ऐ बाबा मैनू ते थोड़े बगैर नींद नहीं आउंदी मैं थोड़े बाजू ते सर रख के सोनी हां। फरमाया तीए ए मदीना नहीं आ ए मक्का नहीं आए करबला ही ए हुण दस्तूर बदल गया वे ए मेरी बेटी अज तू बाद तू अपनी मां कोल सोवेंगी ते असगर मेरे कोल सोवेगा। मेरे इमाम ने सैयदा मासूम सकीना नू सानी ये जहरा सैयदा जैनम सलामुल्लाह अलैहा नी गोद च रखिया। खुदा दी कसम उठा के कहना मिंबर रसूल ते बह के कि ए ओ बयान है जड़ा अल्फाज च कीता ही नहीं जा सका ए बयान कीते नहीं जा सकना जुमलियां विच मेरे को लफज ही नहीं है कि मैं किवें बयान करा। कदे तुसी तको ना अपनियां बच्चियां दा प्यार अपनियां बच्चियां ना तुसी प्यार वेखो हर बाप अपनी बेटी नाल कितनी प्यार कितनी मुहब्बत करना कितना प्यार करना तियां बाप नियां लाडलियां होनियां ने अगर साडियां लाडलियां ते मैं ते पीर हुसैन नी गल पिया करना उस अपनी बेटी कितनी लाडली होवेगी। मेरा इमाम अपनी बेटियां छोड़ के करबला ने मैदान आले पासे टुर पिया। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने घोड़े नु अड्डी मारी मैदाने करबला पहुंचे मेरे इमाम ने फरमाया यजीदी कुतियो हुसैन आ गया वे। मेरे इमाम ने जड़ा आखिरी खुतबा इरशाद फरमाया मेरे इमाम ने फरमाया ओ यजीदी कुतियो वेखो मैं कौन आ मेरा नाना कौन है मेरी मां कौन है कल ए ना कहना सानू पता कोई नहीं है। मेरे इमाम ने फरमाया भावे पुत्र रसूल दा ना समझो पर मैं मुसलमान जरूर सैयद हां परदेसिया नाले वतन कोलू बहु दूर परवा नहीं मैनू जख्मा दी पर हिक गाल कलू मजबूरा जिंदा पर्दा कीता सूरज ने मैंने नाल इन ओ मस्तूर। मेरे इमाम ने फरमाया जेड़े जानते हो ना उते जानते हो जेड़े नहीं जानते हो ओ सुन लो जिस रसूल दा तुसी कलमा पढ़ दियो ना मैं थोड़े उस रसूल ना दोथरा वा मैं कमली वाले ने मोड़िया ना सवार हां। उन्हें आखिया हुसैन तकरीर छोड़ बैत कर। मेरे इमाम ने फरमाया यजीदी कुतियो बैत हो ही नहीं सकदी जे मैं बैत करनी होंदी नाले दा मदीना ना छोड़दा जे मैं बैत करनी होंदी मक्का ना छोड़दा
मैं करबला दे मैदान आ गया वा, बड़े बड़े हीरे मैं कुर्बान करा दिते ने, बैत हो ही नहीं सकती है। उन्हें आखिया फिर जंग वास्ते आ जा। मेरे इमाम ने फरमाया जंग मेरे वास्ते कोई बड़ी चीज नहीं है, मैं जुल्फकारे हैदरी ना वारस हां, मैं शेरे खुदा दा शेर पुत्र आ, सितम कर इधर आ, हुनर आजमाए तू तीरा आजमा, हम जिगर आजमाए। मेरे इमाम ने फरमाया जंग मेरे वास्ते कोई नई चीज नहीं है, मैं ते जुल्फकारे आदरी नवारस हां, आ जाओ फिर मैदान में जंग करिए। लो जनाब जंग शुरू हो गई है। एक कौन है जंग करने वाला? हुसैन दा ओ पुत्र है जिदा नाम हुसैन, अली दा ओ पुत्र है जिदा नाम हुसैन है, ए कमली वाले दिया जुबाना चूसन वाला हुसैन है, ए ओ हुसैन है जिदा सर मेरा सोना नबी सुंघदा रहा। मेरे नबी ने फरमाया इन्हां दोवां शहजादियां दे सर विचों जन्नत दी खुशबू आउंदी है, जन्नत दियां खुशबूआं आउंदियां ने, ए हुसैन है। जंग शुरू हो गई है, इधर जंग शुरू हुई है, उधर मेरे इमाम दियां कलना विच अजान दी आवाज आई है। अजान दी आवाज मेरे इमाम दियां कलना विच, मेरे इमाम ने उत्ते वेखिया, उत्ते वेख के आखिया मौला इम्तिहाना विच इम्तिहान पाई जाना वे, इधर मैं जंग करा या नमाज पढ़ा? कुदरत दी आवाज आई, ओली दिया पुत्रा सा ते तेरे बाबे दी भी असर नहीं, नमाज कदा नहीं होन दिती सी, असा भी अपना डुबिया सूरज वापस मोड़ दिता सी। या अल्लाह मैं नमाज छोड़दा ते नहीं हां, पर नमाज वास्ते मैनू वुजू करना पवेगा, पानी ते पीण वास्ते कोई नहीं है। मेरे इमाम दिया कन्ना विच आवाज आई तू तयम्मम ही कर ले। मेरे इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने तयम्मम कीता, घोड़े दी पुश्त उत्ते नमाज नीतण दा सैयद ने प्रोग्राम। या अल्लाह फिर किमतियाना जिमतियान पा दिता ई, हुण अगर मैं दुश्मन वाले पासे मुंह करा काबे वाले पासे कण आ जाएगी, जे काबे वाले पासे मुंह करा दुश्मन वाले पासे कण आ जाएगी, अगर दुश्मन वाले पासे कण हो गई आखण गे अली ना पुत्र डर के कण दे गया वे। कुदरत दी आवाज आई अली दिया पुत्रा घोड़े दी पुश्त उत्ते बह के तयम्मम करके दुश्मन वाले पासे मुंह करके नियत करना तेरे जिम्मे, काबा फेरना मेरे। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने कोड़े दी पुश्त उत्ते नमाज नीत ले, फिर हर पासों जुलम दे तीर, ए हर यारे पासों ए पूरी पूरी जुसा ओदा तीरा नाल परोता, ए कर तयम्ममी कोड़े उते सैयद नीत नमाज खलोता, ए आखर तीरी लगा विच तालू ते हो बेहोशी गया सी, ए अल्लाह अकबरी मूठी कह के यारो सजदे विच पिया। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन जमीन ते आ गए, मत्था अपना जमीन ते रखिया, मेरे इमाम ने पढ़िया सुबहान रब्बी अलाला सुबहान रब्बी अलाला, इधर शिमर लई ला गया, उन्हें तलवार इमाम दी गर्दन ते रखी। खैमे विचू मासूम सकीना तोड़ी आवाजां दितियां खबरदार ना मारी वा ना मारी शिमरा, अजे नमाज ना पूरी होई, मासूम सकीना दौड़ के करबला दे मैदान विच आ गईयां।
इमाम आली मकाम इमाम हुसैन दे करीब आ गईया। शिमर नु आखिया ना मारी, मेरा बाबा सजदा पिया करन आवे। उन्हें पैरां दी थपकी दिती, पिछे हो जा खबरदार, पिछे हो जा। मासूम सकीना ने वेखिया ए ते नहीं पिया छोड़दा, फिर उन्हें जनाब पैर नी थपकी मारी। रावल पिंडी वाली अगर बच्चियां दबाया जाए, बच्चियां डराया जाए, बच्चियां धमकाया जाए, फिर बच्चे अपने बड़िया आवाज मारने आने ने। मासूम सकीना ने वेखिया ए बाज नहीं पिया आंदा। मासूम सकीना एक लम्हे वास्ते खामोश होके अपना मुंह नहरे फरात वाले पासे कीता, आवाज मारी चाचा गाधी, वीर अली अकबर। वेखिया कोई नहीं आया, फिर मासूम सकीना अगे हो गई, अगे हो के आखण लगी ना मारी। वेखिया ए मारन वाला ते रुकदा नहीं पिया, मासूम सकीना ने आखिया जे तू नहीं रुक सकदा इनु कतल करण तू। मन मैं उजड़ी दी की गाले, जे तू नहीं रुक सकदा इनु कतल करण तू। मन मैं उजड़ी ही दी हिक गाले, इंज वेख के कुसदा बाबल नू होंदा ती दा बचना मुहाले। गला मैं अपना रख देंदी हां, गल बाबल दे नाले, बेशक तू खंजर चला मैं भी कुसदा पीऊ दे ना। जे तू नहीं रुक सकदा इनु कतल करण तू। मन मैं उजड़ी दी की गाले, इंज वेख के कुसदा बाबल नू होंदा तीदा बचना मुहाले। गला मैं अपना रख देंदी हां, गल बाबल दे नाले, बेशक तू खंजर चला मैं भी कुछ सा पीऊ दे नाले। इमाम आली मकाम इमाम हुसैन ला सर सजदे विच अल्लाह दीआं तस्बीहां पढ़ियां जा रहियां ने। इधर जुलम दा खंजर चलिया, आसमान दे दरीचे फरिश्तियां ने खोले, हूरां ने खोले, उन्हां थले वेखिया ते उन्हां किया के वाह हुसैन जिंदाबाद, अली दा शेर पुत्तर मेदाले करबला अंदर सजदे विच सर पे कटांदे। करबला की खाक पर क्या आदमी सजदे में है, अरे करबला की खाक पर क्या आदमी सजदे में है, अरे मौत रुसवा हो चुकी जिंदगी सजदे में है। अरे जो अली का एक सजदा बज रहा था वक्त फजरी, अरे फातिमा का लाल शायद अभी उसी सजदे में है। फरिश्तियां ने हूरा ने वेख के पढ़िया वाह हुसैन जिंदाबाद शाह हुसैन, वाह हुसैन। वाह हुसैन जिंदा, अल्लाह रब्बुल इज्जत साडी हाजरी कबूल फरमाए।